सुबह का वक्त पोल्ट्री फार्म में हल्की धूप फैल रही है। किसान अपने फार्म में चारा डाल रहा है, पानी भर रहा है। अचानक एक मुर्गी जोर जोर से कुकड़ू कूं करने लगती है। बाकी मुर्गियां घबरा जाती हैं। आवाज पूरे शेड में गूंजती है। किसान चौंक कर दौड़ता है। वो देखता है मुर्गी ने अंडे के पास कुछ चमकती चीज देखी है। किसान धीरे धीरे पास जाता है। वो देखता है कि अंडे के नीचे एक छोटा सा सिक्का या सोने का टुकड़ा पड़ा है। किसान मुस्कुराता है। लगता है आज किस्मत मेरे फार्म में आई है। मुर्गी फिर से शांति से बैठ जाती है और बोलती है, सब्सक्राइब करो।